आप देख रहे हैं ANN न्यूज बाखबर पाकिस्तान। السماوات والأرض وما بينهما
علاقہ گر حکومت کی 1846 میں انگریزوں نے ریاست جمع کشمیر کو 75 لاکھ میں دوگر راجہ گلاب سنگھ کے ہاتھوں فروخت کر دیا۔ ریاست کی آبادی 80% مسلمانوں پر مشتمل ہے۔ 26 اکتوبر 1947 کو ریاست کے ساتھ بھارت کا اعلان کر دیا، جس کے نتیجے میں پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کا آغاز ہو گیا۔ پاکستان اور بھارت اس کا پرامن طریقے سے حل کرنے کے لیے مصروف عمل ہیں۔ ہاتھوں میں پتھر لیے شہزادیاں کشمیر کی ڈھونڈنے نکلی ہیں خود آزادیاں کشمیر کی۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ جن کشمیر کو ہندوستان سے آزاد کرے۔ کشمیر بنے گا، میرا دل میری جان، میرا دل میری جان۔ حمزہ اعجاز کلاس 10th اقبال۔ In the name of Allah, who is the most beneficent and the most merciful, who is the best protector of all, my most honorable guests, principal, respected teachers and my dear school fellows, assalamu alaikum. Kashmir wo dharti hai jahan gulab se bacche, Kashmir wo dharti hai jahan gulab se bacche baap ki qabar par gulab chadhate hain. My topic of speech is Kashmir. First of all, I want to tell you something about Kashmir. State Kashmir has two parts. One is called Azad Kashmir, which relates to Pakistan. The other part is called Occupied Kashmir, that relates to India. It is situated in northern side of Pakistan. Its religion, culture, religious and moral values are related to Pakistan. 80% population of Kashmir and Muslim, so it should be merged in Pakistan. A person of Kashmir also wants to be a part of Kashmir. Kashmir is a beautiful valley. There are wonderful scenes found in Kashmir. Many tourists come to visit it from all over the world every year. The Kashmir dispute is the oldest unresolved international dispute in the world. Pakistan considered Kashmir as its core political dispute with India. The exchange of fire, their forces across the line of control, which separates Azad Kashmir from the occupied Kashmir, is a routine affair. Now that both India and Pakistan have acquired nuclear weapon potential, the possible of third war between them over Kashmir, which may involve abuse of nuclear. Nowadays, the circumstances are very bad in Kashmir. People of Kashmir are pressured due to India force. First of all, UNO should solve the Kashmir issue. So it is the responsibility of Islamic Council to solve it. So I want to request the whole world to help the people of Kashmir to solve this dispute. बंदूकों के सामने पत्थरों से लड़ते हैं। इतनी शहादतों के बाद कश्मीरी कहाँ डरते हैं? बड़े तो बड़े, बच्चे भी आगे बढ़ते हैं। आजादी क्या चीज है, बच्चे भी ये समझते हैं। और कोई हो ना हो, हम याद करते हैं मासूम कश्मीरियों की आवाज पर सारा पाकिस्तान लबैक करते हैं। In the end, I may pray Allah Almighty to solve this issue. Amen. MashaAllah, ये थे शिराज अली 7th क्लास से। अब मैं दावत दूंगा हमाद तनवर को क्लास 6 से डाइस पर तशरीफ लाएंगे और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएंगे। हमाद तनवर क्लास 6। नहमदु व नसल्ली अला रसूल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाह मिन शैतान रजीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जनाब सदर, मौजी मेहमान इकरामी कदर और मौजी असद इकराम और मेरे हम मुकद्दस साथियों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके सामने योम यकजहती कश्मीर के मुतल्लिक बातचीत करूंगा। जनाबे वाला, 900 साल अरसे में मुसलमानों ने हिंदुस्तान में हुकूमत की थी, उस दौर में हिंदुओं से ज्यादा मरद पसंद कोई न था।
वक्त काट चुकी है, अब इन कश्मीरियों को आजादी का हक जरूर मिलना चाहिए। यारों ने जहाँ कहते हैं कश्मीर है जन्नत, यारों ने जहाँ कहते हैं कश्मीर है जन्नत, जन्नत कभी किसी का भी की हुई है ना कभी होगी। सलाम सलाम आदमी ने कश्मीर के नाम सोहनी धरती अल्लाह रखे कदम कदम आबाद, कदम कदम आबाद तुझे कदम कदम आबाद, सोहनी धरती अल्लाह रखे, सोहनी धरती अल्लाह रखे कदम कदम जा रही है कश्मीर की आवाज। मैं पूछती हूँ कहाँ उठाई जा रही है कश्मीर की आवाज। तारिक अयूबी और कासिम को याद करो, तारिक अयूबी और कासिम को याद करो, हमसे क्यों भुलाई जा रही है कश्मीर की आवाज। आगे बढ़ो साथ दो सरफरोशों का, आगे बढ़ो साथ दो सरफरोशों का, जाओ वहाँ जहाँ लगाई जा रही है कश्मीर की आवाज। हम क्यों नहीं सुन पा रहे आमिर, हम क्यों नहीं सुन पा रहे आमिर, ये जो आ रही है कश्मीर की आवाज़, ये जो आ रही है कश्मीर की आवाज़। यूं देह में आजादी के दुनिया हुई हैरान, ए कायदे आज़म तेरा एहसान है एहसान। यूं देह में आजादी दुनिया हुई हैरान, ए कायदे आज़म तेरा एहसान है एहसान, तेरा एहसान है तेरा एहसान। यूं दी हमें आजादी के दुनिया हुई हैरान, ए कायदे तेरा एहसान है एहसान, तेरा एहसान है तेरा एहसान। लड़ने का मुसलमान अजब ढंग निकाला, लड़ने का मुसलमान अजब ढंग निकाला, ना तोप ना तलवार ना बंदूक ना भाला, सच्चाई के अनमोल उसूलों को संभाला, जिन्हा तेरे पैगाम में जादू था निराला, ईमान वाले चल पड़े सुन कर तेरा फरमान, ए कायदे आज़म तेरा एहसान है एहसान। देखा था जो इकबाल ने एक ख्वाब सुहाना, देखा था जो इकबाल ने एक ख्वाब सुहाना, उस ख्वाब को एक रोज हकीकत था बनाना, ये सोचा जो तूने तो हंसा तुझ पे जमाना, ये सोचा जो तूने तो हंसा तुझ पे जमाना, हर चाल से चाहा तुझ दुश्मन हराना, मारा वो तूने दाव के दुश्मन भी गए मान, ए कायदे आज़म तेरा एहसान है एहसान, तेरा एहसान है तेरा एहसान। कश्मीर तेरा हुसन हुआ दर्द की तस्वीर, कश्मीर तेरा हुसन हुआ दर्द की तस्वीर, आंसू है तेरी आंख में पैरों में जंजीर। वो कहते हैं आजादी को एक ख्वाब ही समझो, वो कहते हैं आजादी को एक ख्वाब ही समझो, हम कहते हैं हर ख्वाब की होती है ताबीर, कश्मीर कश्मीर मेरे कश्मीर। छीन ले आंखें मुझसे ख्वाब तू कैसे छीनेगा, छीन ले आंखें मुझसे ख्वाब तू कैसे छीनेगा,
क्यों तूने खून ले रख डाली मेरी जन्नत जैसी ये वादी, कब खत्म होगी तेरी बेशर्मी कश्मीर मेरी की तेरी बर्बादी। मैं खुद दिल गिर गया तेरी औकात है तूने दिखला दी हम आजादी के मतवाले, सब मिलके कहेंगे इंडिया क्या जन्नत, और जन्नत ना किसी काफे को मिली है ना मिलेगी। तू रोक ले राहे मस्जिद की पर सच्चे कैसे रोकेगा, मासूम दुआओं का रास्ता तू कह ले कैसे रोकेगा। क्यों लाचारों की याद है टूटे दिल की फरियादें, क्यों खून में लिपटी लाशें, क्यों जुल्मों की सौगातें। आप देख रहे हैं ANN न्यूज़ बाखबर पाकिस्तान।